Good morning. Yesterday, the defense minister made a statement in both houses about the situation on the border in Ladakh with China. There are a couple of things that need to be made absolutely crystal clear. The first thing is that the Indian government's position at the beginning of this was status quo ante on April 2020. That is what the government was negotiating for. Now, sheepishly, the defense minister comes and makes a statement. And we find that Indian troops are now going to be stationed at Finger 3. Finger 4 is our territory. That is where our post used to be. So now we have moved from Finger 4 to Finger 3. Why has Prime Minister Modi given up Indian territory to the Chinese? This is the question that needs to be answered by him and by the defense minister first. Second, why have Indian troops, after the hard work that they did, capturing Kailash plains, ranges, why have they been asked to move back? What has India got in return for this? And most importantly, the more important strategic area, Depsang Plains. Why have the Chinese not moved back? These are the real questions. Why have they not withdrawn from Gogra and Hot Springs? It's a very clear thing that has happened. The Prime Minister of India has given Indian territory to China. Hindustan ki zameen, pavitra zameen, Narendra Modi ne चाइना को पकड़ाई है, यह सच्चाई है। हिंदी, हिंदुस्तान की सरकार की निगोशिएटिंग पोजीशन चाइना के साथ स्टेटस को एंटी 2020, अप्रैल 2020, उसको सरकार भूल गई, उसको छोड़ दिया, उसको फेंक दिया। चाइना के सामने नरेंद्र मोदी ने अपना सिर झुका दिया, मत्था टेक दिया। हमारी जमीन फिंगर फोर तक है। नरेंद्र मोदी ने फिंगर थ्री से फिंगर फोर की जमीन, जो हिंदुस्तान की पवित्र जमीन है, वो चाइना को पकड़ा दी है। ये पहली बात है। दूसरी बात, जो स्ट्रेटेजिक एरिया है डेप्सांग प्लेन्स का, जहां चाइना अंदर आया है, उसके बारे में एक शब्द नहीं बोला डिफेंस मिनिस्टर ने। वहां बैठे हुए हैं, गोगरा और हॉट स्प्रिंग्स के बारे में एक शब्द नहीं बोला, वहां बैठे हुए हैं। सच्चाई यह है कि हमारी जो पवित्र जमीन है, नरेंद्र मोदी ने चाइना को दी है। यह सवाल है, इसका जवाब दें। अब आपके कोई सवाल हो पूछिए। Let's get it straight. First of all, there was no strategic advantage. The Chinese were in our land. The Chinese were in Depsang. They were in Pangong. Our soldiers risked everything they had to go to Kailash ranges.
That's where the strategic advantage, if any, arose. Now the Prime Minister has given back the land. Status quo ante is irrelevant. Kailash has been given back. And nothing has happened on the key area which China wants, Deppsang Plains. This is absolute 100% cowardice. There's nothing else. The Prime Minister is a coward who cannot stand up to the Chinese. That's the fact. And he is spitting on the sacrifice of our army. That's what he's doing. He's betraying the sacrifice of our army. And nobody in India should be allowed to do it. Nobody in the rest of the world should be allowed to do it. That is the fact. And yesterday, the defense minister is giving a little statement, silently, sheepishly. Why didn't the prime minister come and say this? Why is he making the defense minister make this statement? Prime minister should say, I have given Indian land to China. This is the truth. Thank you, sir. Siddharth from ANI. नहीं सॉरी आप किस पे जवाब पूछ रहे हैं? मैं अभी जो बोला हूं आपको लगता है सवाल मिला मुझे? देखिए सवाल ये है, हिंदुस्तान की जमीन है, नरेंद्र मोदी ने हिंदुस्तान की जमीन चाइना को दी है, ये सवाल है। वजह है कि नरेंद्र मोदी चाइना के सामने खड़ा नहीं हो पाया। हमारी आर्मी खड़ी है, वो तैयार है खड़े होने के लिए, एयरफोर्स तैयार है, नेवी तैयार है, मगर प्रधानमंत्री तैयार नहीं है। यह वजह है। थैंक यू सर। उमा फ्रॉम एनडीटीवी। इंटरवीन करते, हमें इंटरवीन करने थोड़ी दिया, नहीं हमें लोकसभा में, वी वर नॉट अलाउड इन लोकसभा टू रेज इट, एंड आई एम श्योर वी विल नॉट बी अलाउड टू हैव अ डिबेट ऑन इट 100%। अरुण फ्रॉम टीवी 18। नहीं, सक्सेस का मतलब क्या? मैं आपके घर आया और आपने डिसएंगेजमेंट किया, आपने मुझे लिविंग रूम पकड़ा दिया, बेडरूम पकड़ा दिया और आपके सफलता हो गई, कमाल की बात कर रहे हो। घर हमारा है, सफलता किस बात की? सफलता इस बात की हो सकती है कि प्रधानमंत्री जी चाइना के सामने झुक गए, वो सफलता है चाइना की, हिंदुस्तान की नहीं। बट वो हमारे घर के अंदर आए हैं, पूरी दुनिया कह रही है कि चाइना हमारे घर के अंदर आए हैं और हमने उनको अपना घर दे दिया। मेन चीज देखिए, पेट्रोलिंग की बात नहीं है, मेन चीज है कि हमारी जो भारत माता है वो फिंगर फोर तक थी। अब भारत माता का एक टुकड़ा चाइना के पास है और नरेंद्र मोदी ने भारत माता का टुकड़ा चाइना को पकड़ा दिया है, ये रियलिटी है। ओके सर। आशीष, अच्छा मुझे बताओ, गिव तो क्लियर है, फिंगर थ्री से फिंगर फोर दे दिया, गिव क्लियर है कि डेप्सांग में वो बैठे हैं, गिव क्लियर है कि वो गोगरा और हॉटस्प्रिंग में है, टेक बता दो, चुप हो गए?
नहीं नहीं टेक बताओ ना मुझे, आपने गिव, आपने गिव टेक की बात की, मैंने गिव बोला, आप टेक बताओ। आप चुप हो गए क्योंकि टेक है ही नहीं, बस गिव है। रीजन क्लियर है, प्रधानमंत्री चाइना के सामने खड़े नहीं हो पाए। I think people should be enraged about this. I'm surprised that the press is behaving in the way it is. This is absolutely absurd. I mean, you have a responsibility to raise these things. मुझे किस पर भरोसा है? मुझे इंडियन आर्मी पे भरोसा है, एयरफोर्स पे भरोसा है, नेवी पे भरोसा है, हिंदुस्तान की जनता पे भरोसा है। मुझे इन लोगों पे भरोसा है। प्रधानमंत्री प्लीज प्लीज प्रधानमंत्री की जिम्मेदारी इस देश की रक्षा करने की है। प्रधानमंत्री ने वो जिम्मेदारी निभाई नहीं है। हमारी जमीन उन्होंने चाइना को दी है, ये रियलिटी। अच्छा थैंक यू। आई हैव टू गो नाउ टू राजस्थान। आई एम सेइंग दैट इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द प्राइम मिनिस्टर टू प्रोटेक्ट द टेरिटरी ऑफ दिस कंट्री। द प्राइम मिनिस्टर हैज सीडेड इंडियन टेरिटरी टू द चाइनीज। इट इज हिज रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम। हाउ ही डज इट इज हिज प्रॉब्लम, नॉट माइन। थैंक यू।